हेलो दोस्तों, ये मैं चमोली के पास हूँ और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि 2014 में जैसे डिजास्टर केदारनाथ जी में हुआ था, उसी तरीके से एक भारी तबाही, एक बड़ा डिजास्टर हुआ है यहाँ पर। और चमोली के पास आप देख सकते हैं क्या हालत है, कितना पानी का ओवरफ्लो हो रहा है और जो भी पानी के सामने आ रहा है वो बहता जा रहा है। मंदिर तो नहीं डूब गया? और मंदिर जो भी लोग निचले इलाकों में हैं वो जल्द से जल्द सावधान हो जाएं और जो भी लोग नदियों के आसपास रहते हैं वो लोग अलर्ट हो जाएं, अदरवाइज उन्हें भी कुछ प्रॉब्लम्स डेफिनेटली हो सकती हैं, जान माल की हानि हो सकती है। और आप इस वीडियो के अंदर जो मैं बना रहा हूँ आप देख सकते हैं किस तरीके से कुदरत अपना प्रचंड दिखा रही है। एनडीआरएफ की टीमें पहुंच चुकी हैं, पूरा प्रशासन लगा हुआ है, सभी लोग अपना अपना काम कर रहे हैं राहत बचाव का। बाकी आप सब लोगों से मेरा अनुरोध है कि आप इस वीडियो को पूरा देखें और प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। ऊपर तो बैराज में तो होंगे 100-200 तक, 100-200 ज्यादा होंगे। ऊपर काम कर रहे थे ना वो सब। भाई साहब बैराज में जितने भी ये साइड काम कर रहे थे सब दब गए, बह गए होंगे। कौन गया? सब टिप्पू मोबाइल बाहर मंदिर तो नहीं डूब गया? हाँ मंदिर